क्योंकि उनका मैकेनिज्म है कि मेरी बॉडी में कोई इन्फेक्शन आ रही है तो उसको फाइट करना। तो जहां पे भी मेरा नर्वस सिस्टम, मेरी इलास्टिसिटी हमेशा कॉम्प्रोमाइज होती है, तो वहां पे हम बात करते हैं कि मेरा यूपिटर इन्वॉल्व हो जाता है। तो वहां पे हम लोग बोलते हैं कि आपको हल्दी बहुत जरूरी है। जितनी भी मेडिसिन आप ले रहे हो, लंग्स में से कफ निकालने की है या लंग्स को क्लीन करने की है, उसमें वो पानी इकट्ठा हो गया लंग्स में, आपको सांस लेने में दिक्कत आ रही है, कोई भी दिक्कत है, उसमें हमारी आयुर्वेद में बहुत सारी इन नंबर ऑफ मेडिसिन है जो पानी सुखाती हैं या वो जो हमारा रेशा है उसको क्लीन करने के लिए